कभी कभी लगता है कि मेरी कहानी किसी पुरानी किताब का वो सफा है जिसे वक्त ने पीला तो कर दिया है, मगर उस पर लिखे हुए अल्फाज आज भी उतने ही ताज़ा हैं जितने उस दिन थे जब हमने पहली बार एक दूसरे का नाम अपनी धड़कनों ने महसूस किया था। मैं जब भी किसी सुनसान रास्ते से गुजरता हूं तो हवा धीरे से मेरे कंधे को छू कर आगे निकल जाते हैं और मुझे लगता है जैसे तुम चुपके से मेरे पास आई थी और बिना कुछ कहे वापस लौट गई। हर शाम की ढलती हुई रोशनी मेरे दिल के अंधेरों को और गहरा कर देती है। हर रात का चांद मेरी तन्हाई का हमसफर बन जाता है और हर सितारा किसी अधूरे ख्वाब की तरह टूटकर मेरी दुआओं में समा जाता है। मैंने बहुत कोशिश की कि अपनी जिंदगी को नए रंग दूं, नए लोगों से मिलूं, नए सफर शुरू करूं, मगर हर नई मंजिल के बीच एक पुराना मोड़ आ ही जाता है जहां तुम्हारी याद मेरा इंतजार कर रही होती है। वो मुस्कुरा कर मेरी तरफ देखती है और मैं फिर से उसी लम्हे में खो जाता हूं जहां हमने एक दूसरे के हाथ थमकर सोचा था कि जिंदगी कितनी खूबसूरत है। मुझे याद है तुम बार बार कहती थी कि अगर कभी हम दूर हो गए तो गीतों को संभल कर रखना, क्योंकि गीत कभी बेवफा नहीं होते। आज समझ आता है कि तुम कितनी सही थी, क्योंकि जब भी दिल हद से ज्यादा भर जाता है और अल्फाज साथ छोड़ देते हैं तब कोई उदास सी धुन मेरी तरफ चल कर आती है और बिना कुछ पूछे मेरा दर्द अपनी बाहों में छुपा लेती है। उस धुन के हर सुर में मुझे तुम्हारी हंसी सुनाई देती है। हर ठहरे हुए लम्हे में तुम्हारी सांसों की नरमी महसूस होती है और हर खामोशी में तुम्हारा नाम गूंजता रहता है। कभी कभी मैं सोचता हूँ कि अगर तकदीर इंसान से एक ही चीज वापस मांगती तो मैं अपनी सारी खुशियां देकर सिर्फ एक शाम तुम्हारे साथ दोबारा जीना चाहता। वो एक शाम जहां ना जुदाई का डर होता, ना वक्त की जल्दी होती, ना कल की फिक्र होती, सिर्फ तुम होती, मैं होता और हवा में बिखरते हुए वो खामोश लम्हे होते जो लफ्जों से ज्यादा खूबसूरत थे। मगर जिंदगी सिर्फ ख्वाहिशों से नहीं चलती, वो उन सच्चाइयों से चलती है जो कभी कभी दिल को तोड़ देती है। इसीलिए मैंने अपने दर्द को दुश्मन नहीं बनाया, उसे अपनी रूह का हिस्सा बना लिया है। अब जब भी आंसू पलकों तक आते हैं तो मैं उन्हें रोकता नहीं, क्योंकि हर आंसू अपने साथ तुम्हारी एक याद लेकर आता है और हर याद मुझे ये एहसास दिलाती है कि मैंने कभी किसी को पूरे दिल से चाहा था, चाहे उस मोहब्बत का अंजाम तन्हाई तो ना वो ना हो। मेरी हर सुबह अब भी तुम्हारी दुआ से शुरू होती है और हर रात तुम्हारी याद पर खत्म होती है। शायद इसी का नाम वो मोहब्बत है जो वक्त से नहीं डरती, जो फासलों से नहीं टूटती और जो बिछड़ कर भी दिल के अंदर एक धीमी सी रोशनी बनकर हमेशा जलती रहती है। बिल्कुल उस आखिरी लो के सुर की तरह जो गीत खत्म होने के बाद भी देर तक हवा में गूंजता रहता है और सुनने वाले के दिल में एक गहरी सी खामोशी छोड़ जाता है। हर बार जब मैं सोचता हूँ कि अब शायद दिल संभल गया है, उसी वक्त कोई छोटी सी बात तुम्हारी याद को फिर से जिंदा कर देती है। कभी किसी पुरानी किताब के बीच से सूखा हुआ फूल मिल जाता है, कभी किसी गली में वही इत्र की खुशबू महसूस होती है जो तुम लगाया करती थी। कभी किसी कैफे के कोने में बैठी हुई कोई मुस्कुराहट तुम्हारी याद दिलाती है और फिर मेरी सारी हिम्मत एक पल में बिखर जाती है। मैं खुद से पूछता हूँ कि इंसान किसी को इतना कैसे चाह सकता है कि उसके जाने के बाद भी उसकी यादें सांसों की तरह साथ चलती रहें। शायद इसका जवाब मोहब्बत के पास भी ना हो, क्योंकि मोहब्बत कभी हिसाब नहीं देती, वो बस दिल में उतर सुरती है और फिर हमेशा के लिए अपना घर बना लेती है।
मेरी जिंदगी की हर सुबह एक नई उम्मीद लेकर आती है कि शायद आज दिल हल्का महसूस करेगा, लेकिन शाम होते होते वो उम्मीद भी किसी टूटते हुए सूरज के साथ कहीं खो जाती है। रात के सन्नाटे में जब सिर्फ घड़ी की हल्की सी टिक टिक सुनाई देती है तो लगता है जैसे वक्त भी मेरी तन्हाई का गीत गा रहा हो। हर सेकंड तुम्हारे बिना गुजरी हुई जिंदगी का एक नया सफा बन जाता है और हर मिनट एक नया इंतजार। मैं अक्सर अपनी बेलकनी में खड़ा आसमान को देखते हुए सोचता हूँ कि कितनी अजीब बात है, हम दोनों एक ही आसमान के नीचे रहते हैं, एक ही चांद को देखते हैं, एक ही हवा में सांस लेते हैं, फिर भी कितने दूर है। फासला सिर्फ शहरों का नहीं होता, कभी कभी फासला भटका होता है, कभी किस्मत का और कभी उन अल्फाजों का ते खुद पर कह ना सके। मुझे अफसोस सिर्फ इतना है तूने ना तो कभी जेनी बगाया कि तुम मेरी जिंदगी थी सबसे खूबसूरत तो हो भी। अगर पता मैं कहे शायद तुम जाने से कर ले, एक तार तुर कर देख लेती, एक बार मुस्कुरा करती और वो ए मुस्कुरा अब मेरी तूड़ी जिंदगी का दिया कराती होगी। लेकिन अब वो तुम हर सेंस के साथ फुर में जिंदा है, युग के तत में है।